आप सभी, स्वागत है मेरे चैनल हार्ड असोल में। और आज हम लोग वापस खेलने वाले हैं पबजी लाइट। तो मेरे को पता चला है कि मेरी टेक्निकल एरर क्या है। मैं जब वॉइस चालू करता हूँ तब मेरा आवाज़ ही चला जाता है। तो नेक्स्ट गेम से मैं कभी भी वॉइस चालू नहीं करूँगा। और मैंने यही मैच में नोटिस किया है। और हम लोग हमेशा रेंज में उतरते हैं, क्योंकि मैं तो पहली बार उतरा था ये मैच में, और फिर बाद में इसके बाद वाले मैच में हमेशा। अभी जो मेरा भाई था वो दोपहर को खेल रहा था, उसको मिली 2 फ्लेयर ये टाइम, ये इधर। और इधर तो आपको हमेशा 6x मिलेगा। 4x नहीं, पर कार 98 के तो मिलेगी। अभी ये मैच में भी मुझे शायद तक 6x मिला था। MK14 मैंने ली थी SK से, वो बस्ट थी। और मेरे को यहाँ कहाँ मिला, मैंने उड़ा दिया वो स्कॉर्पियन। और ये लोग पिस्तौल में ज़्यादा स्टोरेज खा लेते, मैंने उड़ा दिया। और मुझे मिलिट्री वाला हेलमेट है मेरे पास पहले से। सब एक एक कंटेनर चेक करना चाहिए, उसमें ही ज़्यादा लूट होती है। और हमारे तो 32 या उतने सब्सक्राइबर हो गए हैं, तो ये तो एक स्पेशल वीडियो होने वाली है। और हम लोग फिर जाते हैं वहाँ। और ये जो वीडियो था वो एकदम खास वीडियो था, क्योंकि ये मैच थी मेरी वन ऑफ द बेस्ट। एनर्जी ड्रिंक लेते हम लोग एक एक घर लूटते शायद उसको पहले ये मिला कार 98 के, नहीं तो मुझे पहले मिली। और हम लोग इधर गए, और ऊपर एक 6x था शायद, गलती से ले लिया था मैंने। और ऊपर मुझे शायद 6x मिला। वो रहा नहीं एक्सटेंडर मैग था वो। तो वहाँ एनिमी था, वहाँ उसने वो किल कर दिया उसको। और ये तो आज का ही था, नहीं तो मैं बहुत दिनों पहले वाला डालता था। और इसको मैंने नॉक कर दिया। क्या मिला, स्कारल और वो सब मिला। स्कारल तो हमको पसंद नहीं है कभी, यही कर दिया। मैं गया घर पे, इसने वो, और इसके पास कार 98 थी, मैंने अभी देखा तब स्किन विन वाली। तो नेक्स्ट टाइम से मैं माइक ही नहीं चालू करूँगा। अब साइड में देख सकते हैं कि मेरा माइक तो चालू था। यहाँ भी कुछ खास नहीं मिला हमको। पेन किलर क्या करेंगे इसका, मेरे को तो कुछ समझ ही नहीं आता पेन किलर का क्या काम है ये गेम में। मैंने बहुत सारे प्लेयर्स को देखा है पेन किलर यूज़ करते। तो हेल्थ बार के कार 98 के मिली हमको, बस और क्या देखना था। हमको चाहिए थी एक गाड़ी, हमने इतना ढूंढा लूट करके, बस बहुत टाइम लगा। और गाइस, मैंने जो मार्क किया था वो आपको दिख ही गया होगा। वो थी हमारी गाड़ी, फ्यूचर वाली गाड़ी। हम लोग वो उसके अंदर से हम लूटपाट करते, और हम लोग साइड से ही ये करते हुए हमने मैसेजेस, उसको भी कुछ सुनाई नहीं देता। मालूम नहीं ये लोग कितना एरर देते रहते हैं पबजी वाले, बाप रे बाप। और सब लूटपाट करते उन्हें दिया एनिमीज अहेड। मैं कार 98 के लेके वहाँ कोई देख रहा हूँ है कि नहीं। स्कोप चेक कर रहा हूँ, स्कोप है कि नहीं है। तो यहाँ गया मैं, मेरे को लगा कि शायद यहाँ होगा, पर यहाँ तो है ही नहीं कोई बंदा भाई। तो हम लोग वहाँ गए, और वहाँ हमने पहली बार देखी बगी, बहुत टाइम के बाद।
मैंने डेजर्ट ईगल नहीं ली कि ली। मेरे को डेजर्ट ईगल पसंद ही है, मेरे को बहुत पसंद। धड़ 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 गलती से 762 का वो कर दिया। और क्या बगी मिली, उसको बोल रहा हूँ आजा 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 मेरे पास। वहाँ क्या था, मैं गया वहाँ कार्नेटेड है कि नहीं है देखने को, पर उसने तो ले ली थी। देखो है कि नहीं है भाई, है कोई है क्या? पोपट बनाता है हमको हर बार हमको पोपट बनाता है। ये तो खुद लूट लेता है, फिर हमको ये बोलता रहता है। और क्या, फिर हम लोग बैठे बगी में, लेट्स गो बोल रहे, बैठ गए और ये डायरेक्ट चला वहाँ। मैंने वहाँ ड्रॉप का वो बोला इसलिए। और चलते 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 हम लोग, मेरे मन में तो गाना सुन रहा था, पर कुछ यार 12 स्कोप लेके मैं क्या करूँ यार। मैं 12 स्कोप को दिखता भी नहीं है यहाँ से वहाँ तक होते नॉर्मल जूम ही है, ये भी क्या दिखेगा हमको। अरे भाई, और ये हमेशा मेरे साथ होता है कि मैं ना स्कोप निकालने को ये करता हूँ, मैं गाड़ी के बाहर ही ये होता हूँ। मैंने उसको बोला भाई मुझे कोई मेडकिट दे दे, मेडकिट। तो मैं लूटने को गया, फिर उसने बोला नहीं है भाई मेरे पास। बैंडेज ले, लेट्स गो साइड में बोल रहा है पकाओ आदमी। और मैं ऊपर गया, ऊपर शहर तक लूट, मैंने लिखा लूट LOOT। उसको समझ आया होगा कि मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, नहीं तो उसको क्या सोचता है। और वो वहाँ ये हो रहा है, बॉट वॉट था शायद तक। एनिमी नॉकडाउन भाई साहब, और मेरे ये ड्रोन ही आ गया। चल और मैंने शायद तक इसको, पर यार जो अपना कॉल ऑफ ड्यूटी का फ्रेंड है वो अपने को फ़ोन पे फ़ोन कर रहा है। मतलब क्या बोलूँ भाई साहब, फ़ोन पे फ़ोन, वो तो कंटाल आ गया। शायद तक ये वीडियो में होगा तो ही। और बस अगली वीडियो आने वाली है, एक है इंटेंस सिचुएशन जो आपको बहुत पसंद आई थी, 32 व्यूज़ आए थे उतने। और वो वहाँ एनिमीज हाइड करते, मैं गया वहाँ बिंदास बन के। एक इंटेंस सिचुएशन वाला है और एक भी है। कौन सी मैच थी, देखना पड़ेगा मुझे कौन सी मैच थी। इंटेंस सिचुएशन के अंदर मैं बोल दूँगा कौन सा था वो। और हम लोग गए बस। और ये तो मैच थी हमारा है, ये मैच तो हमारा ही था वैसे भी, कोई भी क्या बोले। और यहाँ बंदे आए भाई ड्रॉप लूटने को। और जो एक्शन हुआ है ना, मेरा तो हर बार अटकता ही रहता है। जो भाई साहब एक्शन हुआ है ना, वो किसी को नहीं मालूम भाई। वहाँ से जीप आ रही है, यहाँ से जीप आ रही है, हर बार से गाड़ी आ रही है। और ये हमेशा, और मैं बोल रहा है भाई ड्रॉप लूटा हुआ है। और वहाँ सामने से हमारे सामने से लोग जा रहे, इतने बिंदास लोग हैं गाड़ी वाड़ी लेके। वो हो रहा है एक बगी आ रही है सामने से, मैं तो बच गया, यही मार दिया इसको हमने, मार दिया। ओ भाई देखा, एक रिपोर्ट डाली उसकी। 6x मिला, 6x मेरा 6x ले लिया, 6x इस पर डाला 6x। उससे हमको हर बार तो बहुत कम मिलता रहता है। मैंने उसको होलोग्राफिक साइड दिया भाई। हर जगह से एक्शन हो रही है जीप, वो हो रही। मैंने उसको ये किया और ये वहाँ गई। मैंने उसको बोला चल शॉट मार रहा हूँ मैं, तो भाई साहब क्या है एकदम वो रही दूसरी भाई साहब, मतलब क्या मारा मैंने शायद तक उसको। अरे क्या कर रहा हूँ मैं भी, ये रही सामने भाई साहब मतलब क्या, ये लैगर के ये है प्रो। लगता ही नहीं है मेरा शॉट है। उसको मार्क करने को बोला, ये यहाँ छुपा हुआ था कि मेरे को भी नहीं मालूम क्यों छुपा हुआ था। और वो वहाँ से जीप आ रही है शायद, वो साइड तो मैंने देखा ही नहीं। देखा नो बोल रहा है चैट में साइड में। और
और क्या हम लोग वहाँ गए। भाई साहब मतलब क्या ही बोलूं। और ये जो वहाँ गया है ना, फिर हमने वहाँ उसके वो एक बंदा एक शॉट वाला भाग गया और ये जीप हमारे पास ही आ रही थी। मेरे को लगा भाई साहब भाई साहब भाई साहब भाग लो भाग लो भाग लो। और ये गाँव वहाँ गई वो वाले घर पे। ये साढ़े कहाँ कहाँ दिख रहा हूँ मैं अभी पक्का। हाँ वहाँ वहाँ वाले घर पे मैं उसको बोल रहा हूँ। वहाँ वहाँ है, 2 बंदे ही थे बस। वो रहा दिखा क्या आपको साइड में। और भाई हमने तो भाई तबाही कर दी। और दूसरा एक मैं और एक वीडियो डालने वाला हूँ, एक जिसमें हमको भाई एक एक मैच में हमको 2-2 फ्लेयर मिलती थी। तो हम कोई भी हम लोग जीते ही नहीं और हमेशा फ्लेयर मिलती थी। तो ये बहुत लूट करने जाता था भाई। तो मैंने उसको बोला चलना फिनिश करने जाते हैं फिनिश करने जाते हैं। तो मैंने बोला चलते हैं फिर और क्या करेंगे। तो उसको डाल के चलना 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 बात करते हैं कि फ्लेयर वाले वो मैच की। तो हमेशा ये तो नॉकडाउन हो जाता है वरना मर जाता है। और मैंने जो एक वाले ऑफ स्क्रीन जो मैं किया था ना, तो भाई साहब उसमें तो कतई आग लग गई थी। मतलब अबे कहाँ से आ रहे हैं बम। और भाई ऐसा ही होता है हमेशा, ऐसा ही होता है हमेशा मेरे कैमरा से छोड़ने का ये होता है ना। हाँ बस ये परफेक्ट गया था भाई साहब। और वो देखो ना क्या भाई मतलब व्हाट द हेल। और यहाँ एक बंदा था हमको भी मालूम है। और हम में थे बहुत बहुत कीड़े। तो हम लोग गए रश करने को है कि नहीं है कि नहीं। और भाई दिखा तो वो वहाँ मार रहा था। और जो उसके इसमें जो लूट थी ना भाई साहब, कत्ते जहर भाई जहर। भाई ग्रोजा थी एडब्ल्यू ग्रोजा भाई साहब। मैंने तो कुछ लिया ही नहीं, मैं तो कर्नेटेड के भी मैं भी हूँ फैन पट्ट से शर्ट वाला। और क्या हम लोग गए वहाँ ड्रॉप के पास चलते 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 चलते। फिर बाद में मैं बूस्ट कर रहा हूँ वो भी बूस्ट कर रहा है। फिर वो गाड़ी लेके आया बस। और वो गाड़ी लेके आया तब तक के लिए मेरा गला थोड़ा ख़राब है तो अब बोलना बस कर देता हूँ भाई। और वो आया गाड़ी लेके और हम लोग गए वहाँ। और वो ब्लू घर पे कोई एक बंदा था। मैं स्नाइप कर रहा हूँ भाई। ये काले लोहे से क्या दिख रहा है मुझे भी। और ये जो ब्लू घर है ना कॉर्नर का, हाँ भाई साहब। और मैंने वहाँ देखा कि एक बंदा जा रहा है। और ये जो बंदा था भाई साहब मतलब हम उसके ऊपर नेट डाल रहे हैं, वो हम पे नेट डाल रहा है। एनिमीज ऐड करते तो ये नीचे वाला क्यों आता है। देखो ऊपर किया फिर भी। और भाई मैं तो ग्रेनेड डाल रहा था फिर भी क्यों नहीं जाता है मेरा। ये साइड में वाइड में जाता है। तो पका वो भी हम पे ग्रेनेड डाल रहा है। और भाई ये यहाँ से कूदा कूदा देखा उसके पैर देखे मैंने, मार दिया हमने उसको। फिर मोलोटोव मिलते मिलते इनफ स्पेस ही नहीं है मेरे पास। एक से 4x लगा सब ड्रॉप कर दिया। हम लोग गए सेफ जोन के पास भाई। और सेफ जोन के पास एक आरपीजी वाला बंदा था, उसको तो टीममेट ने मेरे नॉक कर दिया। बस नॉक कर दिया। फिर मालूम नहीं एक बंदा कहाँ से आ टपका। उसका शायद तक टीममेट था, फिर भी वो बचा नहीं पाया शायद उसको। निकल पड़े। और जो ये जो पेड़ था ना, अच्छा हुआ कि ये था, नहीं तो हम लोग मार ही चुके होंगे। क्योंकि वो जो बड़ा वाला ब्लूगर था वहाँ एक बंदा था आरपीजी लेके। साइड में देखा कि भाई इसने इसको मारा। वो रहा दिख रहा है आपको वो सर, वो मेरे को मारा लाल बना दिया उसका। और इसने इसको मार दिया हेडशॉट 16। मतलब
बाप रे, और उसने नॉक किया देखा तो, और फिर आया है अंतिम मैच। हम लोग तो फालतू के टाइम पास कर रहे हैं। हुआ था कि भाई कोई तो वहाँ है ये वाले घर पे, मैं कोई निकला तो नहीं, मैं मारा कि वो नीचे आएगा, मैं ग्रेनेड फेंक रहा हूँ। तो क्या उसने चालबाजी चलाई है कि उसने वो सेट से ग्रेनेड फेंका और हमको एरो आया, देखा को एरो है कि कोई यहाँ है। तो भाई हम लोग जब लास्ट में गए तो था ऊपर, बस यही होना था। तो हम लोग ये पूरे जोन में ऐसे ही खड़े होते रहे। मैं उसको बोला, उसने बोला भाई वो है वहाँ, तो तब को करेक्टली पता चला कि वो फ्री है। फिर बाद में जोन वहीं हो गया, और भाई उसमें भी मैं भी ग्रेनेड डाल रहा हूँ, नीचे आएगा मार डालेंगे उसको। फिर वो आया ही नहीं भाई, वो क्या भाई। और मैं यहाँ ग्रेनेड डालता हूँ, फिर यहाँ क्यों गिर जाता है मालूम नहीं, हमेशा मेरे पास ऐसा ही होता रहता है। फिर मेरा स्मोक जाता है बराबर एकदम। भाई वो जो गोली थी ना, तो पता ही चल गया कि वो वहाँ ही है। मैंने स्मोक किया तो भाई कोई दिखे ना इसलिए मैंने वो सेल्फी का कोई वो झाड़ियों में नहीं है ना, फेंक डाला मैंने डायरेक्ट। मैं डाल रहा हूँ भाई, आएगा फिर भी नहीं आया बाप रे। और क्या भाई। और हम लोग गए अंदर, क्योंकि जोन अंदर था, हम लोग चेक करने गए है कि नहीं है वो बंदा। और मैं देख रहा हूँ यही साइड है कि ये साइड है। फिर हम लोग गए अंदर चढ़ते मोलोटोव ले लिया। ऊपर चढ़ते ही वो बंदा कैंप कर रहा था भाई साहब, देखो वो अकेला क्या मारेगा हमको। और बस वो तो मर गया। और ये थी हमारी विनर चिकन डिनर।